अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं लेकर आई हूँ खांसी गला ज़ुकाम से छुटकारे का आपके लिए बेहतरीन तोड़। ये कहवा जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो गले के बलगम रेशा को फ़ौरन दूर कर देगा। इसके लिए सबसे पहले जो चीज़ ली है वो मेरे पास है मलट्ठी। हमारे गले में जो भी खराश हो, सोजन हो, उसे दूर करने में मलट्ठी बहुत ही मुफीद है। जिस किसी को टॉन्सिस का इशू है वो मलट्ठी का इस्तेमाल करें। गले की खराबी, खराश वगैरह को दूर करने में मलट्ठी बहुत ही मुफीद है। जिस किसी को खांसी का, दमे का, सांस में रुकावट का मसला है वो दालचीनी में शहद मिलाकर इस्तेमाल करें, उससे ये मसला ठीक हो जाएगा। तीसरी चीज़ मेरे पास है यहाँ पर इलायची। बाज़ औक़ात मैदे की तेज़ाबियत की वजह से भी हमारा नाक बंद हो जाता है और गले में सोजन स्टार्ट हो जाती है। इलायची का इस्तेमाल इसके भी हल के लिए बहुत मुफीद है। इलायची को आप मुंह में रखकर चबाएं, इससे आपका हाज़मा बहुत बेहतर हो जाएगा। मैदे को चलाने में बहुत मदद देती है। चौथी चीज़ मेरे पास अभी ये सौंफ है। सौंफ दिमाग की कमज़ोरी को दूर करती है। अगर किसी को नज़र का बहुत ज़्यादा मसला रहता है और वो ग्लासेस यूज़ नहीं करना चाहता तो वो लाजमी इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल करे। सौंफ को पेट की चर्बी, तेज़ाबियत वगैरह को ख़त्म करने के लिए बहुत मुफीद है। अब मैं यहाँ पर आपको इसकी मिक़दार बताती हूँ। इस कहवे को एक टाइम के लिए कैसे बनाना है, चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने जो मेरे पास मलट्ठी थी उसका एक टुकड़ा लिया है, उसमें से भी हाफ़ टुकड़ा जो है वो मैंने इस कहवे में इस्तेमाल करना है। ये 1 टीस्पून जो है वो सौंफ मैंने इसमें ऐड कर दिया है। याद रखें मैं आपको बस 1 कप बनाने का तरीका बता रही हूँ। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक या अगर आपने ज़्यादा भी बनाना हो तो आप इसे बना सकते हैं। यहाँ पर 1 इलायची मैंने ऐड की है। दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर दिया है मैंने इसके अंदर। दालचीनी का आधा टुकड़ा मैंने इसके अंदर ऐड करना है। ये मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर 2 कप कहवा मैं इसके अंदर ऐड करूँगी जो पककर 1 कप रह जाएगा। हल्का सा जब इसमें बॉयल आएगा तो मैं इसको एक-एक करके ऐड करूँगी। सबसे पहले यहाँ पर इलायची मैंने तोड़कर ऐड की है। इलायची के जो दाने हैं वो अच्छी तरह इसमें मिक्स हो जाएं, इसलिए मैंने इसको तोड़कर ऐड किया है इसमें। अब सारी चीज़ों को मैंने इसमें शामिल कर लिया है। इसे 2 मिनट तक पकाने के लिए छोड़ देंगे। इसको 10 सेकंड के बाद हल्का हल्का अच्छे से हिलाएंगे, मिक्स करेंगे इसमें। इसका कलर चेंज होते तक इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और अच्छे से बॉयल आ गया है इसको। और अब मैं इसकी फ्लेम बंद कर दूँगी। ये देखिए जी अब बिल्कुल ये रेडी है। गले की खराश को दूर करने के लिए ज़ुकाम, नज़ला, बलगम जो भी हमारे अंदर फंसा होता है, जमा होता है, उसको ये बाहर निकाल देगा। मेडिसिन से हमें वक्ती आराम आ जाता है। इस कहवे का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। इसको आप रेगुलर यूज़ करें, सुबह दोपहर शाम 3 से 4 दिन लगेंगे और आपका गला, आपका जो फ्लू होगा वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इस कहवे की ख़ास बात है मलट्ठी इसमें जो मौजूद है सांस की बीमारी को बहुत दूर करती है, जिगर को सेहतमंद रखती है, वज़न करने में बहुत ज़्यादा मदद देती है। मैदे के जो भी मसाइल होते हैं उनको दूर करती है मलट्ठी। मलट्ठी का दुरुस्त इस्तेमाल हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। मलट्ठी का इस्तेमाल उम्र में इजाफे का बायस बनता है और मलट्ठी का इस्तेमाल खांसी, बुखार को दूर करने में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसे आगे दूसरों तक पहुँचाएं ताकि मेरी वीडियो दूसरों के लिए भी फ़ायदेमंद हो। आप किसी का अच्छा सोचते हैं तो आपके साथ भी ऑटोमेटिकली अच्छा होता है। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, मुझे दुआओं में याद रखना है। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।